चलिए बिहार का नए बढ़ते क्रम में आप लोग देख सकते हैं लाइफ में फर्स्ट बार भैंस चरा रहे हो, जो का बिहार का सबसे फेवरेट चीज़ होता है। आप लोग देख सकते हैं, मज़ा भी आ रहा है, बहुत मज़ा आ रहा है। कभी आप लोग भी ट्राई कीजिएगा। और ये देखिए, ये जो मेरा भैंस है 2 किलो एक टाइम दूध देता है, और वो जो है वो अभी नहीं दूध देता है, अभी उसके पेट में बच्चा है। देख सकते हैं, देखिए आप लोग। देखिए कितना अच्छा से चल रहा है, ये कुछ करता भी नहीं है। बहुत मज़ा आ रहा है गाइस।